नमस्कार दोस्तों, पेश है पांडे आयुर्वेद चिकित्सालय की ओर से प्राकृतिक औषधि उपचार के माध्यम से ये कफ सिरप और महासुदर्शन टैबलेट। तो दोस्तों आपको जानकारी देना चाहेंगे कि कफ सिरप और महासुदर्शन टैबलेट ये आज के टाइम पर बिल्कुल उतना ही महत्वपूर्ण है जितना किसी को कोई परेशानी होती भी है, जैसे कि कफ सिरप में सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार। तो बुखार में दोस्तों महासुदर्शन टैबलेट पूर्णतया आयुर्वेदिक है और ये लगभग आयुर्वेदिक स्टोरों पर उपलब्ध हो जाता है। महासुदर्शन चूर्ण एवं टैबलेट दोनों में उपलब्ध हैं और ये कफ सिरप बहुत ही बेहतर रिजल्ट है। दोस्तों इसके बारे में जानकारी देने के लिए आपको इसलिए इस जानकारी को दोहराना पड़ा है कि आजकल कोरोना के नाम पर बहुत से लोग डरे हुए हैं। वास्तव में ये निमोनिया है, सर्दी, जुखाम, खांसी और बुखार करके होता है। जब सीने में बलगम का जमावड़ा हो जाता है सर्दी की वजह से और उसको जमने की वजह से सांस लेने में तकलीफ़ें होती हैं, व्यक्ति का मुंह सूखने लगता है, बोलने में बड़ी दिक्कत होती है। तो उस समय ऑक्सीजन की नहीं, कफ सिरप की ज़रूरत होगी। अगर हम कफ सिरप सेवन करते हैं तो हमारे गले का जो कफ है उसको थोड़ा सफाई करके रिलीफ देगा। और इसके साथ साथ में गुनगुना पानी पीते हैं। दिन में जितने भी बार पानी पिएं, गर्म पानी का सेवन करें, चाय की तरह पानी पीते रहें। अगर आपको बुखार की शिकायत है तो महासुदर्शन टैबलेट की सुबह शाम, अगर बच्चे हैं तो एक गोली सुबह शाम, और युवावस्था 12 साल के ऊपर के बच्चों के लिए 2 गोली। इसमें कोई नुकसान नहीं है, पूर्णतया आयुर्वेदिक है। और कफ सिरप भी सभी आयु वर्ग के लिए उपलब्ध है। सभी प्रकार के श्वास नली के विकार, सर्दी, खांसी, दमा तथा सूखी खांसी में अत्यंत लाभकारी है। तो दोस्तों ये आप जो बताए हैं अत्यंत लाभकारी है। सूखी खांसी में, सूखी खांसी एक निमोनिया टाइप की ही तकलीफ़ है जिसमें बुखार अक्सर आ ही जाता है। तो शरीर को सर्द की जगह पर गर्म चीज़ की तासीर चाहिए और गर्म तासीर से ही शरीर को सुरक्षित रखा जा सकता है। तो कफ सिरप को छोटे बच्चों के लिए 5 ml और 12 साल के ऊपर बच्चों के लिए 10 ml सुबह, दोपहर, शाम लगातार 5 दिन। और महासुदर्शन टैबलेट की 2 गोली सुबह शाम, बच्चों के लिए 1 गोली सुबह शाम, और 12 साल से ऊपर के बच्चों के लिए 2 गोली सुबह शाम कंटिन्यू सेवन करें। और 1 हफ्ता सेवन करने के बाद में ही बहुत रिलीफ मिलेगा। तो दोस्तों घबराइए मत, मजबूत रहिए, स्वस्थ रहिए। हमारी इसी कामना के साथ में थक कर न आप बैठिए, हमारे इस चैनल को तुझे मंजिल लाइक करें, सब्सक्राइब करें भी आएगा और वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचकर फ़ायदा हो सके, लोगों देखें और आपको धन्यवाद कह सकें कि आपने वीडियो पहुंचाया। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों इन्हीं चंद शब्दों के साथ में अपनी वाणी को विराम देते हुए बेस्ट आप लोग। थैंक्स वेरी मच। जय हिंद, जय भारत।